आज रात शारजा में दो कप्तानों की कहानी। दुबई कैपिटल्स इस समय डीपी वर्ल्ड IL T20 के टेबल में दूसरे स्थान पर है, मगर सुपरस्टार कप्तान डेविड वॉर्नर का बल्ला चला ही नहीं है और उनकी निराशा साफ नजर आ रही है। शारजा वॉरियर्स के कप्तान टॉम कोलो कैडमोर के टूर्नामेंट की शुरुआत भी थोड़ी चुप चुप सी थी, लेकिन पहली गेंद पर चोट खाने के बाद उन्होंने बाउंड्रीज की झड़ी लगाकर 68 की पारी से दिलवाई अपनी टीम को डेजर्ट वाइपर्स के खिलाफ एक बेहद जरूरी जीत। ये मुकाबला शारजा वॉरियर्स ने बहुत मेहनत के बाद जीत लिया है। क्या वॉरियर्स उस जीत की नींव पर बना पाएंगे एक बड़ी इमारत, या आखिर वॉर्नर कोई करिश्मा कर दिखाएंगे अपनी दुबई कैपिटल्स की टीम के लिए? आइए आइए भाई, क्रिकेट सफारी में आप सबका स्वागत है। अगर आप 90s के दशक के अगर आप हैं ना, तो ये जो ग्राउंड है ना भाई, ये एक आइकॉनिक ग्राउंड है। मैं नहीं कह रहा मैं 90s का हूँ, मैं तो 2000 के दशक का हूँ, मैं तो 18 साल का हूँ अभी भी। पर अगर आप हैं तो ये आपके लिए एक आइकॉनिक ग्राउंड है जी, शारजा क्रिकेट ग्राउंड, क्योंकि यहाँ पे आज एक और मुकाबला आपके सामने आने वाला है। कल भी एक मुकाबला खेला गया, आज एक और मुकाबला। शारजा वॉरियर्स टेकिंग ऑन दुबई कैपिटल्स। कप्तान साहब चले कल, वोक्स साहब चले कल, डैनियल सैम साहब ने ऑफकोर्स गेंदबाजी अच्छी करी, लेकिन भाई सबकी नजरें कहीं ना कहीं होंगी इन पे, डेविड वॉर्नर पे। बल्ला यहाँ पे ज्यादा चल नहीं रहा, चार मुकाबले खेल चुके हैं, 42 रन बना चुके हैं। इट्स टाइम फॉर अस टू हेड टू नैटली जर्मानोस फॉर द ऑल इंपॉर्टेंट टॉस। We're approaching the halfway stage of the league phase of DP World IL T20. And for tonight's fixture, we've got the Sharjah Warriors taking on the Dubai Capitals. Of course, for the toss, we've got the two captains in Tom Cole-Cadmore and David Warner. The toss representative for tonight is Siddharth Tripathi, and the match referee is Simon Taufel, who's already handed over the coin to Tom. Heads. Heads is the call, and it is a head. It's a head. The Capitals have won. We're going to bat. Thank you, mate. David, what are you going to do and why? We're going to have a bat, and hopefully we can assess the wicket a little bit better than the other night. You probably have had a little bit of an opportunity, obviously, to see what happened last night. You've chased well, though, in the tournament, so you still think batting is the way to go? Yeah, look, I think if you put on good runs on the board psychologically, it's always a challenge here. So we found out the other night that, towards the back end with the ball, it started holding a little bit more. But we just had to assess the conditions well in the first six. Play a bit better, smart cricket shots, and put a competitive total on the board. Your net run rate's pretty healthy at the moment. How much of a factor is that in the tournament? Yeah, it's always good at the start of the tournament, most definitely, because you've got to allow for one or two games potentially might not go your way. So, yeah, it's always good, it's always healthy. Looking at the surface, been used last night, seemed to play all right, and the runs have been coming, especially in the first innings this year here at Sharjah. What are you sort of aiming for? We're hoping that happens tonight as well for us. So, yeah, look, as I said, we've got to start well, assess the conditions and, save it for the back end. Good luck, play well. Thank you. Tom, what would you have done and why? We were actually going to bat as well. Okay. Just obviously it worked last night for us and kind of try to keep the momentum going. But we're obviously happy as well bowling here. We know kind of we've played three games now here. So hopefully we can use the conditions best early and kind of really restrict them to a competitive score. Yeah, talking about using the conditions early, how important is it to make an impact with the new ball? Yeah, absolutely. We found probably here it kind of gets a bit tougher as the innings goes on. So it's kind of if we can restrict them in the first 10, then hopefully kind of that'll really make them not have a massive score in the second 10. So, yeah, early wickets, kind of you look at their lineup, obviously they've got loads of world-class players. So for us, it's about kind of taking early poles, putting the pressure on the middle order, and then hopefully kind of taking them throughout the innings. Any other positives that you take from last night's win? I think obviously the bowling unit's kind of coming from strength to strength, and for us to be able to kind of get a win in a close game obviously fills you with a lot of confidence. So, yeah, I think there's a lot to kind of come from last night, and it's about kind of keep taking the game on, and hopefully we can kind of get a good chase tonight and get another win. Thanks very much. Enjoy tonight. Thank you. So that's it. The news from the middle then is that the Dubai Capitals have won the toss, and they say they're going to bat first tonight. जी, कप्तान साहब ने भाई पहली बाजी रही कप्तान साहब के नाम। वॉर्नर साहब ने कहा जी हम करेंगे बल्लेबाजी, एंड अंडरस्टैंडेबल, क्योंकि थोड़ा वहां पे ना कह रहे हैं वेरिएबल बाउंस है। अगर वेरिएबल बाउंस है आप भाई कहीं ना कहीं आप पढ़ नहीं पा रहे किस तरीके से बॉल आने वाली है, तो यू वांट टू गो आउट देयर सेट दैट टोटल। आप वो प्रेशर नहीं चाहते अपने ऊपर कि जी चेज भी कर रहे हैं और फिर पता नहीं चल रहा बॉल कैसे आ रही है। वैसे हमारे लिए जी नो प्रॉब्लम, हमने तो बातें करनी है। हमारे पास एक भरा हुआ शो भी आपके लिए है, मजेदार शो है। उस शो पे वॉर्नर साहब की हर जगह बातचीत होने वाली है। तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आपके लिए शो पर क्या है आज।
क्रिकेट सफारी में क्या आज का दिन होगा वॉर्नर के फैंस के लिए कुछ खास, या शारजा वॉरियर्स का जीत का सिलसिला रहेगा बरकरार, और वॉर्नर को क्यों है इंडिया से इतना प्यार? वॉर्नर 14, वॉर्नर 15, डेढ़ मिनट हो चुका है, 15 बारी वॉर्नर साहब का नाम ले लिया है मेरे हिसाब से जी, 15 से 150 होने वाला है टिल द एंड ऑफ द शो। अंजुम चोपड़ा है हमारे साथ एंड ऑफ कोर्स अभय सर, गुड टू सी यू सर एज ऑलवेज। थैंक यू अर्जुन, बहुत बहुत शुक्रिया। मैम गुड टू सी यू एज वेल, माय प्लेजर, थैंक यू सो मच। अजय मेरा की बात आगे बता दी कि सो गुड टू सी यू, सो गुड टू मैम। एक्चुअली जी फॉर द पीपल वॉचिंग एट होम, अक्सर 2020 क्रिकेट में क्या है जी, टॉस जीतो आंख बंद करो ब्लाइंडर लगाओ और बोलो जी गेंदबाजी, यहाँ पे क्यों आप बल्लेबाजी कर रहे हैं आप? दो कारण है, एक ही खुद की जब बैटिंग ना चल रही हो ना तो पहले बैटिंग कर लेनी चाहिए, रादर देन अपने बैटर्स पे दबाव डालो और बोलो कि सुनो जो भी टारगेट होगा हम चेस कर लेंगे। तो जब बैटिंग ना चल रही हो तो पहले बैटिंग कर लो, एक कारण है। दूसरा ये है कि शारजा के अंदर रिकॉर्ड ये रहा है अभी तक ज्यादातर करिए वो जीतता है, तो और जब आपकी टीम अच्छा ना कर रही हो ना तो सडनली आप आंकड़ों पे चले जाते हो, स्टैटिस्टिक्स बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, लेकिन जब आप जीत रहे होते हो तो स्टैटिस्टिक्स बिल्कुल मैटर नहीं करते। ये देखो जी, इनको कुछ भी कर सकते हैं, वन टिप चल रहा है नहीं, ये इनके पास सबको अलाउड है, ये राइट खेले, लेफ्ट खेले, सीधा खेले, लंबा खेले, इनके पास सब अलाउड है। इन्होंने इतने रन कर रखे इंटरनेशनल क्रिकेट में कि अगर ये कभी रन नहीं भी करते ना फ्रेंचाइज क्रिकेट में या स्पेशली डीपी वर्ल्ड आईएल टी20 के अंदर तो भी चल जाता है। और अच्छी बात यह है कि सामने से गुरबाज, सैम बेलिंग, वो सब रन कर रहे हैं, तो कहीं ना इनकी जो कमी है बहुत बड़ी वाली वो खल नहीं रही। अजय भाई वो तो ऑफ कोर्स हिटिंग जोन में थोड़ा अपने आप को जोन में ला रहे हैं, कहते हैं ना मैच से पहले जो होती है वो मेंटली आप अपने आप को फ्रेश रख रहे हैं, फ्री रख रहे हैं, बट अगर आप इस टीम के कोच हैं, जैसे अंजुम ने बोला यहाँ पे बाकी सब मिडल ऑर्डर में सब अच्छी तरह चल रहे हैं, हाउ मच टाइम डू यू गिव हिम, डू यू से कि भाई बैठो लगा लो, क्योंकि ये स्टॉपवॉच वाला फॉर्मेट है, कितने बॉल खाओगे आप? देखिए बिल्कुल सही कहा, देखिए T20 का फॉर्मेट है, ज्यादा समय आप ले नहीं सकते, पर देखिए बड़ा खिलाड़ी है और मुझे लगता है किसी बल्लेबाज के लिए कोई भी फॉर्मेट है थोड़ा सा शुरू में ना थोड़ा सा, क्योंकि फॉर्म में नहीं है, जूझ रहे हैं फॉर्म से, वो कॉन्फिडेंस आने के लिए वो 10-15 रन शुरू में अर्जुन बड़े महत्वपूर्ण है, क्योंकि वो 10-15 रन बन जाते हैं ना फिर इनके पास, हम सब जानते हैं कैसे बल्लेबाज है, इन्होंने प्रमाण दिया है कि हर फॉर्मेट में इन्होंने इतने रन बनाए हुए हैं, तो शुरू में थोड़ा 10-15 रन के लिए अहम है, क्योंकि इनकी अगर आप पिछला रिकॉर्ड देखें 4 इनिंग्स में 42 रन है केवल, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा समय व्यतीत करेंगे, और ये नहीं कि आपने बिल्कुल सही कहा यहाँ पे ज्यादा समय रहता नहीं है, पर जो भी थोड़ा सा अगर वो टाइमिंग बैठता है, कॉन्फिडेंस आता है, एक आध बाउंड्री लगती है, वो विश्वास जो है ना इस खेल में बहुत बड़ी चीज है अर्जुन। हम डग आउट के एकदम पीछे हैं जी, मैं कह रहा हूँ बुलाओ हमें, हम जर्सी पहन के पहुंच जाएंगे वहाँ पे टीम पहुंच के जाएंगे, बिल्कुल बिल्कुल मैं बुलाएं नहीं तो, आ रही नहीं, मैं नहीं। मैं चले जाऊंगा जी, आप चले जाओ, मैं वन टिप वन वाला गेम खेल रही हूं, मैं नहीं खेल रही, वहां जाके इतनी तेज बॉल डालते हैं। दूसरी चीज ये है कि डेविड वॉर्नर कितना भी टाइम ले सकते हैं, बहुत कम टाइम है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के लिए चले जाएंगे, तो मतलब यहाँ जितना अच्छा करना चाहे वो उनके ऊपर है। फेयर पॉइंट ऑफकोर्स, बट अगर आप वॉर्नर की बात करें तो दूसरी ओर शारजा वॉरियर्स के भाई TKC टॉम कॉलम कैडमोर, कल चोट लगने के बावजूद जिस तरीके से उन्होंने बल्लेबाजी करी और अर्धशतक किया, मतलब समटाइम्स होता है ना बैक्स अगेंस्ट द वॉल और उसके बाद शेर निकल के आते हैं जी बाहर, बिल्कुल। और ये नाम बड़ा प्यारा है ना TKC, और जैसे बल्लेबाजी, जैसे 68 की पारी खेली या 34 गेंदों में, और इन्होंने ये दिखाया कि इनके पास जो काबिलियत है, जो रेंज शॉट्स की है, मतलब टाइमिंग तो गजब का था जिस प्रकार वो बल्लेबाजी कर रहे थे, पर एक रेंज जो है और जो उनका फुटवर्क था बहुत ही जबरदस्त, अर्जुन देख के बड़ा अच्छा लगा, और एक ऐसी पारी जो कि यादगार भी है और टीम के लिए हित में गई वो पारी, बिल्कुल जी। यहाँ पे पिच पर कल ही यहाँ पे खेले थे, शारजा वॉरियर्स को जीत दिलाई थी, 68 रन की पारी थी वहाँ पे, लेकिन पिच आज बदली है, नहीं बदली है, लेकिन यहाँ पे ना एक जो एरिया है जहाँ पे बाउंड्री थोड़ी कम है, उसका बल्लेबाज कैसा फायदा उठाएंगे भाई, इट्स टाइम फॉर द पिच रिपोर्ट विद रीमा मल्होत्रा एंड बकार यूनुस। शारजा के इस मैदान पे आज तीसरा मुकाबला है और दूसरा मुकाबला उस सतह पे जहाँ पे आज ये मैच होगा, कल शाम का मुकाबला इसी सतह पे हुआ था। पहले डायमेंशंस की बात करते हैं, हाई स्कोरिंग गेम क्यों था, क्योंकि अगर आप फार एंड पे खड़े हैं तो लेग साइड की बाउंड्री है 63 मीटर्स, छोटी बाउंड्रीज है। ऑफ साइड पे 71 मीटर्स, जहाँ पे हेल्स कल बड़ी शॉट खेलते हुए फंसे थे, लेकिन यहाँ पे खास बात क्या थी कि धूप में भी बारिश हुई थी, छक्कों की, एक हाई स्कोरिंग गेम हुआ था, बॉलर्स के लिए परेशानी थी, लेकिन अब परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि गुरुकुल से हमारे पास बॉलिंग गुरु जुड़ चुके हैं वकार यूनिस। वकास, इस विकेट पे नजर डालें तो पहली नजर में ये क्या कहती है? पहली नजर में तो सब कुछ अच्छा अच्छा कहती है, क्योंकि घास दिखता है जो कि पहले सालों में नहीं देखा, पिछले साल तो बिल्कुल घास नहीं था, तो पता होता था कि ये पिच क्या खेलेगी। इस दफा ये है कि अब ग्राउंड स्टाफ ने इस दफा इस पे घास छोड़ा और काफी ज्यादा घास छोड़ा, हरा घास है, तो बॉलर्स के लिए कुछ थोड़ी मदद जरूर है, आपको थोड़ा सियाना, थोड़ा अकलमंद होना पड़ेगा अगर आपको इस पे कुछ अर्ली विकेट्स लेनी है, क्योंकि एकदम बॉल थोड़ा सा पुराना हुआ नहीं तो मुश्किलात बढ़ेंगी। क्या पेस वेरी यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन है?
पेस वेरी तो T20 का एक जेवर सा बन गया है, तो आपको करना ही होगी पेस वेरिएशन आदि। अच्छी बात ये देखने को मिली है जो पिछले मैच में देखी कि यॉर्कर डाले गए, अगर आप अच्छे यॉर्कर करोगे तो घास हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं समझता हूँ पहले दो ओवर या तीन ओवर मैक्सिमम फास्ट बॉलर्स को बड़े एहतियात से अच्छी लेंथ में बॉलिंग करना पड़ेगी, उसके बाद तो मार ही मार है। Bakar Yunus and Yorkers, it's a love story, bhai. It's a love story that everyone loves watching time and again. But Anjum, ye jo yahan pe boundary ki baat kari, batao ballebaz, wo jo 63 meter ki jo boundary hai, is it playing on your mind as a batsman? Ki jab thoda sa mujhe mile, main piche padne wala hu ji wahan pe. Actually, Arjun, it works the opposite way. It plays on the mind as a bowler. Ki choti mat dalna ya udhar chota wala boundary hai, to aapko zyada outside the off stump rakhni hai field. आपने रखी है और बोलिंग भी वहीं करेंगे। लेकिन जब अगर जैसे कल टॉम कोलो कैटवॉर खेल रहे थे, आज बिलिंग्स देखेंगे, गप्तल के साथ 102 रनों की साझेदारी बनाई थी कप्तान ने, तो ये सारी बातें ना एज अ बॉलर ध्यान में रखते हैं। एज अ बैटर आप सिर्फ वेट करते हैं कि जहां मेरे पाले में गेंद आएगी मैं सामने मार दूं या स्क्वायर बाउंड्री को मार दूं, पर फायदा डेफिनेटली उठा सकते हो छोटी बाउंड्री का। जी एज अ बैट्समैन आपके तो आंखें बड़े हो जाते हैं, थोड़ा विड्थ अगर आपको मिल गया बंदा है तैयार मारने के लिए बाउंड्री के लिए। लेकिन हम जा रहे हैं जी छोटे से ब्रेक में, लेकिन ब्रेक में जाते जाते आपको कुछ शॉट्स दिखाते हैं। सिकंदर रजा भाई साहब इस जबरदस्त फॉर्म में चल ही रहे हैं, साथ ही साथ शारजा वॉरियर्स की बात करें तो भाई इन जनाब पर काफी कुछ निर्भर होगा गेंदबाजी पर। छोटा सा ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। जी क्रिकेट सफारी में आप सबका स्वागत है। एक बारी टीम्स पर नजर डाल लेते हैं, दुबई कैपिटल्स की बात करें यहाँ पे तो भाई बड़े बड़े खिलाड़ी हैं, वॉर्नर साहब हैं यहाँ पे, बेन डंक हैं, बिलिंग्स हैं, रजा साहब हैं भाई बेहतरीन बल्लेबाजी है, होल्डर साहब भी हैं और साथ ही साथ बिग हिटिंग गुरबाज साहब हैं यहाँ पे, जो एक बारी शुरू होते हैं फिर रुकते नहीं है। उसके बाद वाइपर्स की अगर वॉरियर्स की बात करें, अपोलॉजीज फॉर दैट, ये देखिए डैनियल सैम्स ने अच्छी गेंदबाजी कल करी, वोक्स ने अच्छी गेंदबाजी करी एंड आपको अच्छी बल्लेबाजी देखने को मिली कप्तान साहब से, कैडमोर से एंड गप्टिल साहब ने भी 30 ऑड रन बनाए वहां पे। सो दीज आर गुड साइंस फॉर द यू नो लोकल बेस्ड टीम फ्रॉम शारजा। मेरे साथ अंजुम चोपड़ा तो है, लेकिन साथ ही साथ जहां भी आप देखो, चाहे पिच पे हो, चाहे बाउंड्री पे हो, चाहे डगआउट पे हो, अब हमारे साथ हो द ग्रेट Bakar Yunus इज विद अस सर। Good to see you, sir. Thank you, sir. Thank you so much. आप इतने busy क्यों लग रहे हो आज? शाम में क्या मतलब क्या बात है? मैंनु नवा रिची बैनो बना रहे हैं, हिंदी रिची बैनो। अंग्रेजी तो बना नहीं सकते। वो तो नहीं बन सकता ना, क्या हिंदी था, पंजाबी था बनाओ। तो रिची बना रहे हैं, रिच बन रहे हो कि नहीं बन रहे ना? दो दिन पहले बातचीत करी थी अबू धाबी में, जहां हमने कहा था एक ट्रेंड सा बन गया जी, टॉस जीतो आंख बंद करो और गेंदबाजी करो, थोड़ा रिफ्रेशिंग की जी टॉस जीतो पहले बल्लेबाजी करो आज यहाँ पे। देखिए अच्छा खेलना पड़ेगा, सिंपल है, अच्छा खेलोगे बैटिंग करो बॉलिंग करो फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि 20 ओवर का खेल है, आप कहीं भी चूक सकते हो और जहां चूके आप तो वो बैटिंग कर रहे हो या बॉलिंग में चूको तब भी बात एक ही है। सो आई थिंक वार्नर ने, क्योंकि अपनी फॉर्म भी बुरी इतनी अच्छी नहीं है, तो एक अच्छा है कि प्रेशर नहीं होगा रन कितने करने हैं, तो उनके अपने लिए भी एक बेहतर है। और आई डोंट थिंक दिस पिच को ज्यादा चेंज होगी, सिर्फ अगर ड्यू शू आई तो तब मसला हो सकता है, अदरवाइज अ वेरी गुड पिच। तो Bakar भाई हाउ वुड यू हैंडल हिम एज अ कोच, 42 रन 4 मुकाबले, टिकटॉक शिकटॉक तो चली रहे हैं वहाँ पे, डांस वांस हो रहा है पर रन नहीं बन रहे, हाउ विल यू हैंडल? हैंडल मैंने इसको किया हुआ है ये तो अभी, किया हुआ अभी तो आप कह रहे हैं ना चार मैच कितने भी खेले हैं अभी तो जी, जी। इससे ज्यादा बुरे हालात थे, कैनेडियन लीग में मैं इनके साथ था तो मैं इनका कोच था, तो 6-7 बुरे मैच और उधर भी कप्तान था ये, तो हाउ डू हैंडल सर? नो यू गॉट टू कीप प्लेइंग हिम, इज अ क्लास एक्ट, रिमेंबर दैट। ऐसा नहीं है कि आप उनको, उनकी जो सर्विसेज हैं या उनकी जो एबिलिटी है उसको चैलेंज कर सकते हैं। हाँ बुरी फॉर्म होती है और वो उम्मीद है कि आज वो ठीक हो जाएगी। हाँ जी, वार्नर ने आपको कैसे हैंडल किया था? गुड क्वेश्चन, गुड क्वेश्चन मैम। मैं उधर भी रिची बनने गया था। जितने देखो उतने पहुंच गए जी। वैसे यहाँ पे ना ये जो अगर आप एक बल्लेबाज हैं, टॉप के बल्लेबाज हैं, फॉर्म नहीं चल रहा है, तो आप क्या क्या बदलाव ला सकते हैं अपने गेम्स में? भाई हिटिंग जोन पे चलते हैं विद अजय मेहरा। किसी भी बैटर के लिए बड़ा अहम होता है अलग अलग कंडीशंस में आप कैसे अडैप्ट करते हैं, क्योंकि ये मजा है, ये लुत्फ है क्रिकेट का, अलग अलग कंडीशंस में आप जाते हैं और अलग अलग सतह मिलती हैं। कई बार ऐसी सतह होती है जिसमें बाउंस होता है, कई बार आप जब शारजा में खेलते हैं, आबूधाबी में खेलते हैं, कंडीशन अलग रहती है, वो अडैप्टेशन बड़ी इंपॉर्टेंट रहती है। डेविड वार्नर की बात करें तो अभी इतनी बढ़िया रंग में नजर नहीं आए, 4 इनिंग्स में अगर आप देखें 42 रन पर, मिसाल के तौर पर जैसे वो आउट भी हो रहे हैं, कई बार ऐसा लगता है जो फुटवर्क उनका है, कई बार लंबा एक कदम आगे नहीं निकाल रहे, थोड़ा अक्रॉस द लाइन बल्ले का चेहरा
भी बंद करने का प्रयास कर रहे हैं, और अगर आप देखें जो लाइन भी है उसको मिस कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जब आप बल्ले को क्लोज कर देते हैं जल्दी और एक लंबा कदम आगे निकालते हैं, तो फिर मुश्किलें अपने लिए पेश करते हैं। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अगर डेविड वॉर्नर की एक और डिसमिसल की बात करें तो लाइन ही मिस कर बैठे हैं। तो ये बहुत अहम रहता है जब आप थोड़े सी जब कॉन्फिडेंस कम रहता है, इतने रन नहीं बन रहे होते, वो जो फुटवर्क की हम बात करते हैं, कैसे आप आगे जाते हैं पीछे जाते हैं, वो किसी भी बैटर के लिए बड़ा अहम है। जब ऑस्ट्रेलिया में खेलते होंगे डेविड वॉर्नर तो बड़ा आसान रहता होगा, क्योंकि आप हॉरिजॉन्टल बैट शॉट्स खेल सकते हैं, बाउंस बड़ा ट्रू होता है, तो जो कट शॉट है, जो पुल शॉट है, उसका खेलना ज्यादा आसान रहता है। पर जब आप शारजा में आते हैं, कई बार हमने देखा है गेंद थोड़ा फंस के आती है, तो वहां पे बड़ा आपको थोड़ा संभल के खेलना पड़ता है, इंतजार करना पड़ता है। पर जितना लंबा कदम आप निकालेंगे और थ्रू द लाइन आप खेलेंगे, उतना आपके लिए बेहतर रहेगा। जितना आप वर्टिकल बैट से खेलेंगे, कनेक्शन के जो चांसेज है उतने बल्लेबाज के लिए बढ़ जाते हैं। शराफू को हमने देखा, हमने मोहम्मद वसीम को देखा, कैसे उन्होंने स्पिनर्स के विरुद्ध कदमों का इस्तेमाल किया, वो जो आगे जाके आप गेंद को मीट करते हैं आसान रहता है। और थ्रू द लाइन खेलना, सीधे बैट से खेलना ज्यादा किसी भी बल्लेबाज के लिए बेहतर रहेगा। पर हम सब चाहते हैं कि डेविड वॉर्नर का जो बल्ला है वो बोले, क्योंकि जब वो उनका बल्ला बोलता है सबको बहुत मजा आता है। जी आई थिंक सब लोग जो घर पे बैठ के देख रहे हैं वो चाहते हैं कि जी वॉर्नर साहब का बल्ला चले, लेकिन ये जो फॉर्मेट है, इट्स सच एन अनफॉरगिविंग फॉर्मेट कि आप ऐसे लगे तो हो कि मतलब यू आर प्लेइंग एवरीथिंग, बेसिक्स आर गोइंग, लेकिन पांच छह बॉल खराब हुई तो वो स्टॉप वॉच शुरू हो जाता है, जी अब मारो पीछे पड़ो कुछ मेरे करो। ख्याल आप जितनी क्रिकेट लड़के खेल रहे हैं या लड़कियां भी खेल रही हैं, वो सिंपल है कि अगर आपने रन नहीं बनाए ना, तो एक मैच में नहीं बनाए तो अगले मैच में आपकी वो स्टॉप वॉच पहले चल पड़ती होती है, इससे पहले कि अगले दिन आप वापस आए, सो वो दबाव तो रहेगा। ठीक है यहाँ पे सर, बट वॉर्नर साहब नहीं चल रहे, लेकिन साथ ही साथ जो इनका मिडिल ऑर्डर है तगड़ा चल रहा है, चाहे बिलिंग्स हो, रजा साहब हो, सबके सब आ रहे हैं, रन बना रहे हैं अच्छी तरह, सारे साहब अच्छा खेल रहे हैं। मैंने देखा है कि जितने भी साहब मैच में खेल रहे हैं बहुत अच्छा खेल रहे हैं, स्पेशली दरवेश सिकंदर। तो खैर सिकंदर को तो मैं बहुत बड़ा रेट करता हूँ, मैं समझता हूँ कि आजकल की जो मॉडर्न क्रिकेट है इसमें जो रेवोल्यूशन आई है इसकी गेम के अंदर, और जिस तरीके से इसने अपने आप को IPL में इधर उधर दूसरी लीग्स में मनवाया है, जिम्बाब्वे के लिए खेलते हैं, रेगुलर खेलते हैं, वाइट बॉल क्रिकेट के बहुत रेगुलर है, वेरी फिट फॉर दैट एज, सो इज अ वंडरफुल कैरेक्टर ऑल्सो। और सबसे अच्छी बात इनकी है कि ये टीम के अंदर आप इनको लाएंगे ना ड्रेसिंग रूम के अंदर, तो ये एक एनर्जी सी फूंकते हैं, और वो जो अगर एनर्जी जो अगर आपका जो प्लेयर फूंकता होगा, जैसे बिलिंग्स हो गया, जैसे यू नो सिकंदर हो गया, ये बहुत फर्क पड़ता है टीम। साथ ही साथ जी मतलब पूरी की पूरी टीम चल रही है। हेमांग बदानी से उस दिन बात करी, उन्होंने कहा वो जो युवा खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया का आया हुआ था, वो कह रहा है जी मैं कुछ करना नहीं है मुझे इस टीम के साथ, मैं छोड़ देता हूँ, सब मजे कर रहे हैं, टीम फॉर्म में चल रहा है जी सब कुछ। अच्छी बात है, बड़ी अच्छी बात है, बड़ी चंगी नौकरी है ये। पर उसके बाद आई थिंक मिडिल ऑर्डर की बात आप पूछ रहे हो ना, फर्क यह है कि क्योंकि सिकंदर राजा और सैम बिलिंग अच्छे रन कर रहे हैं ना दुबई कैपिटल्स के लिए, इसीलिए जो मिडिल ऑर्डर है वो ज्यादा बढ़िया दिख रहा है। अब जेक फ्रेजर जिसकी आप बात करें वापस चलेंगे ऑस्ट्रेलिया खेलने के लिए, उनकी कमी अभी तक थोड़ी थोड़ी खलनी शुरू हुई, पिछला मैच हार गए थे दुबई कैपिटल्स क्योंकि रन बनाए नहीं थे, एंड रजा एडेड ऑन फैक्टर ये है कि बॉलिंग भी अच्छी करते हैं, पिछले मैच में बहुत लेट लेकर आए थे, वहां मैच बदला था, आज ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए, अगर रन ठीक बोर्ड पे डाल देती है दुबई कैपिटल्स तो ये जीती हुई टीम है शारजा वॉरियर्स, कल जीते थे यहीं पर, उसके सामने ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। बकार भाई आपके हिसाब से व्हाट्स अ गुड टोटल बैटिंग फर्स्ट? देखिए देखा गया है कि 170-180 के दरमियान अगर आप टोटल कर लो तो आपका चांस बनता है, जीतते आप फिर भी नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि यहाँ पे आपको 180 से ऊपर ही करना होगा टू बी सेफ। अंजुम प्रेडिक्शंस आपके हिसाब से हुई बैकिंग? मेरे हिसाब से शारजा वॉरियर्स का थोड़ा सा पलड़ा भारी रहेगा, बट शारजा बैक टू बैक मैच है, देख लो, देख लो। चलो मैं यहाँ से बोल के ऊपर जाके बदल जाऊंगा यहाँ के लिए शारजा वॉरियर। बकार भाई देख लो, सोच लो, मैं तो कहूंगा दूसरी टीम, दुबई कैपिटल। ठीक है जी, तो यहाँ पे 1-1 है, इट्स टाइम फॉर अ स्मॉल ब्रेक, लाइव एक्शन ऑन द अदर साइड।